Okay, Sneha, so we are starting with a new topic from your 11th standard, and that is also about the tissues. Now, in the previous session, we have completed studying about animal tissues. So, aaj hum log shuru karte hain plant tissues and anatomy. Okay, so when you talk about tissues, now you are very sure ki tissues ka meaning kya hai. Like it is one level above the cellular grade, what we say. Made up of a number of cells which are similar in structure and function and also related, then it makes up a tissue. Okay, so abhi jaise tissues ke bare mein agar hum bolte hain, to animals and plants have totally different types of tissues because their body structure is different. Cellular level se hi waise dono alag hain, except for some common points between plants and animals. So when it comes to the tissues also, there are a lot of differences between plant tissues and animal tissues. Okay, just animal tissues mein humne padha muscular tissue, nervous tissue. So do you think they will be found in plants? Nahin. Plants mein muscles nahi hote, nerves bhi nahi hote. Right? So kya rehte hai plants mein? What type of tissue do you think will be found in plants? Fiber. Okay, fibers can be one of them. Any other? Glucose. Okay, you can say storage tissue. Plants mein storage function ke liye kafi sare tissues hai, hai na? Because plants ko hum log bolte producers. Right? So they are the ones which are capable of doing photosynthesis. They produce the organic matter. So उनके रिक्वायरमेंट हो जाते हैं कि इन देयर बॉडीज दे हैव टू स्टोर दिस मटेरियल्स, तो देयर आर सेपरेट टिश्यूज फॉर दैट, एंड देन अकॉर्डिंग टू द टाइप ऑफ द प्लांट, द टाइप ऑफ द स्पीशीज, देयर विल बी सम स्पेसिफिक डिफरेंट टाइप्स ऑल्सो. ओके, सो लेट अस सी देम वन बाय वन. सी, इफ यू सी द क्लासिफिकेशन ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लांट टिश्यूज, पहले एक ओवरव्यू देख ले, देन वी विल डू वन बाय वन. ओके, so when you talk about plant tissue, first of all there are two types. You have meristematic tissue and permanent tissue. Animals mein there was nothing called meristematic tissue. Okay, meristematic ka meaning hai ki the tissue consisting of cells which are constantly dividing, usko bolte hain meristematic, the growing tissue. Okay, we will see the details. Uske teen type hai, apical, lateral, intercalary. And permanent tissue का मतलब यह है, नाम से ही पता चल रहा है कि those cells of the meristematic tissue, when they continuously divide, after their division, they give rise to a certain tissue which later on does not go for further division, unless and until it is extremely needed. Then it becomes a permanent tissue. And permanent tissue में आएंगे दो types, simple permanent and complex permanent. Under animal tissues, if you recollect, हमने directly simple tissue and complex tissue देखा था, right? But यहाँ पे meristematic and permanent में simple and complex. Okay? Under simple tissue, you have three types. You have parenchyma, colenchyma, sclerenchyma. Okay? Under sclerenchyma, again there are two types. जैसा अभी तुमने बोला, fibers and sclerens. ठीक है? And on a complex tissue, they are nothing but the vascular tissue, या conducting tissue जो बोलते हैं. ये बहुत complicated and complex and the most important tissue which you find in the plant kingdom, except in the case of algae and bryophytes, because they are non-vascular. Pteridophyta onwards are vascular plants. तो उनमें होते हैं xylem and phloem. तो xylem के चार components होते हैं. You have tracheids, vessels, xylem parenchyma and fibers. ये parenchyma दो बार repeat होगी. Okay, and phloem के भी चार component होते हैं, sieve tubes, companion cells, phloem parenchyma and phloem fibers. So the first half of the lesson, like the name of the lesson is plant tissues and anatomy. So anatomy of plants will come later. पहले हम लोग tissues के बारे में समझ लेते हैं. तो जैसे एनिमल्स के केस में वी हैव सीन कि विच टाइप ऑफ टिश्यू इज फाउंड इन विच लोकेशन, है ना, कि वॉल्स ऑफ द ब्लड वेसल्स, इनर लाइनिंग ऑफ द फेलोपियन ट्यूब, ऐसे अलग अलग एग्जांपल लोकेशंस के साथ बताया था. सेम वे फॉर द प्लांट्स आल्सो वी आर गोइंग टू लर्न
द स्ट्रक्चर्स ऑफ द टिश्यू, देयर लोकेशन या डिस्ट्रीब्यूशन एंड द फंक्शंस ऑफ दैट टिश्यू विथ एग्जांपल्स. तो एनिमल टिश्यूज के लिए आई हैव टोल्ड यू टू प्रिपेयर अ टेबल. हैव यू स्टार्टेड विथ दैट? मतलब एग्जाम में जितना तक है उतना हो गया है. ओके, तो पूरा जब हो जाएगा तो यू अपलोड इट. हाँ चलेगा. okay. आपने पेज है क्या? मैं उसका पोर्टल जनरेट करता हूँ तो यू अपलोड इट ओवर देयर. ठीक है, एंड डायग्राम्स वगैरह भी प्रैक्टिस करना है. ठीक है, तो इसमें भी वैसे ही आएगा. तो हियर आल्सो यू विल रिक्वायर द सेम टाइप टेबल बनाकर. ओके, विद एग्जांपल्स एंड एवरीथिंग. तो इट विल बी इजी फॉर यू टू लर्न एंड रिमेंबर दैट. ओके, तो अंडरस्टूड द ओवरव्यू अबाउट प्लांट टिश्यूज प्रॉपरली. सो लेट अस टेक अ लुक एट द मेरिस्टमैटिक टिश्यू वन बाय वन वी विल स्टार्ट. ओके, नाउ व्हेन यू टॉक अबाउट मेरिस्टमैटिक टिश्यू, जैसे अभी मैंने बताया कि इसका जो डेफिनेशन है मेरिस्टमैटिक टिश्यू का, यू कैन टेल इट दिस वे कि इट इज अ रीजन ऑफ द प्लांट टिश्यू विच इज फाउंड चीफली एट द ग्रोइंग टिप्स. ओके, लाइक घर में कोई पॉटेड प्लांट होगा तो यू ऑब्जर्व दैट व्हेन द प्लांट इज ग्रोइंग, तो सबसे पहला जो ग्रोथ होता है, लाइक इमेजिन से यू हैव सोन अ सीड इन द सॉइल. ओके, किसी भी प्लांट का सीड सो किया है एंड द सीड हैज जर्मिनेटेड. तो यू हैव गॉट अ रेडिकल एंड अ प्लूम्यूल, राइट, एंड द स्मॉल यंग सीडलिंग विच हैज कम अप इज नाउ ग्रोइंग इन लेंथ. तो सबसे पहले जो ग्रोथ हमें नजर आता है वो है लेंथ वाइज ग्रोथ. कि अगर सपोज मैंने मैंगो का सीड डाला तो जैसे ही वो जर्मिनेट होगा नेक्स्ट डे मुझे मैंगो ट्री मिलेगा क्या वहां पे? नहीं, मैंगो ट्री फॉर्मेशन विल टेक टाइम, बट शुरुआत कहां से होगा? अ स्मॉल सीडलिंग, एक पतला सा स्टेम विच इज ग्रीन इन कलर हैविंग स्मॉल टाइनी लीव्स. ओके, एंड उसका जो ग्रोथ है वो होता है उसके टिप्स. दैट्स द रीजन इट इज इंक्रीजिंग इन. इसलिए जो स्टेम का टिप पोर्शन है माइक्रोस्कोप के अंदर देखेंगे तो इट विल लुक समवॉट लाइक दिस. दैट इज वेयर यू विल फाइंड दिस मेरिस्टमैटिक टिश्यू मेनली. तो टिप्स पोर्शन से जब वो ग्रो होगा तो इट विल लीड टू इंक्रीज इन द लेंथ. दूसरा रीजन है कैम्बियम टिश्यू. कैम्बियम टिश्यू का मतलब है कि लाइक देर आर सर्टेन टिश्यूज इन द सेंट्रल पोर्शन ऑफ द स्टेम, जो कैम्बियम बोलते हैं उसको, उसका डिविजन से ऑन आइदर साइड यू विल गेट द फॉर्मेशन ऑफ वैस्क्यूलर बंडल्स. तो जैसे जैसे लंबाई बढ़ेगा वैस्क्यूलर बंडल भी बनना जरूरी है. सो फॉर्मेशन ऑफ वैस्क्यूलर बंडल इज इन द हैंड्स ऑफ द कैम्बियम. Ultimately, we are talking in general about meristematic tissue. So they consist of actively dividing cells. ये फटाफट cells divide करते हैं. You can see very small cells देखो यहाँ पर. बहुत छोटे fast dividing. That is the meaning of meristematic tissue. Definition समझा अच्छे से? ठीक है? So टॉकिंग अबाउट मेरिस्टमैटिक टिश्यू, तो इस टिश्यू के सेल्स का कैरेक्टरिस्टिक क्या है, लाइक वॉट मेन प्रॉपर्टीज ऑफ द सेल्स ऑफ मेरिस्टमैटिक टिश्यू डू यू ऑब्जर्व? ओके, सबसे पहले वी सॉ दैट द कंपोनेंट सेल्स हैव द एबिलिटी टू डिवाइड फास्ट. फटाफट डिवाइड करेंगे. नॉर्मली व्हेन एवर लाइक यू हैव लर्न अबाउट माइटोसिस, उसमें कैसा होता है कि when a cell divides, तो पहले karyokinesis followed by cytokinesis. So you are getting two daughter cells. So those two new daughter cells which are formed, they are small in size. So before they enter into next division, what happens is those small daughter cells will first increase in the size. Elongation will. जब वो increase होके mature हो जाएंगे, then they will enter into next division. That is what normally happens. But meristematic tissue ke case mein what happens is these new daughter cells which are formed, they do not spend lot of time in this maturation. They immediately enter into the next dividing phase. So that's why yahan pe division pe focus kiya gaya ki they have the ability to divide fast. Okay, and then secondly, the cells, because this elongation part which I mentioned,
कि ज्यादा होता नहीं है. दैट्स व्हाई द सेल्स व्हिच आर न्यूली फॉर्म्ड आर स्मॉल इन साइज. ओके, बिकॉज वो रिक्वायरमेंट हो जाते हैं. ओके, आई विल आस्क यू दिस वे कि सपोज व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन ग्रोथ इन द केस ऑफ प्लांट्स एंड ग्रोथ इन द केस ऑफ एनिमल्स. What one point can you tell? In plants, growth is unlimited. Correct. Unlimited or indefinite? Unlimited means indefinite in length and breadth also. Yes. And the growth in the case of plants takes place till the end of the life of plants. Yes. You know? Isle, you can see plants which are very old. There also the growth is going on. Banyan. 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 Okay. And what about animals? They have limited growth and age also. Yeah. After a certain age in the life of the animal, the growth slows down and becomes steady. ये बहुत बड़ा difference. And that's the reason you find more commonly, prominently meristematic tissues in plants. And the other important feature, difference between the growth in plants and animals, एक तो indefinite or definite. Secondly, plant growth is more or less uniform throughout the body. Plant growth is mainly concentrated in the apical regions. Okay, tips पर से ज्यादा growth होती है. But the animal growth is more or less uniform throughout the body. Like when you were born, you were this much. And now you are this much, है ना? तो कैसे ग्रो हुआ है? ऐसा हुआ है क्या कि आज सिर्फ सर बड़ा हुआ, कल सिर्फ पेट बड़ा हुआ, चार पांच हाथ निकल आए बाद में? नहीं, right? All the parts of the body are growing proportionately. Plants में ऐसा नहीं होता. That is the reason. This is another reason why the tissues are different. Got it? Okay. So the cells are small in size. And then the cells are shape, agar bola jaye, so they are isodiametric, almost squarish, you can say. Okay, yeah, oval or polygonal. Now, cell ka shape kyu matter karta hai? Because the division and the efficiency of division depends upon the shape of the cell. Okay, ekdam hi aada tada shape rahega, samosa jaisa ya something. So division will not be equal. Ye aisa shape hai jo equal divide kar sakta. Okay, then they are arranged compactly without any intercellular space. Means what? What do you mean by intercellular space? Gap rehta hai na. Inter means in between. Solid mein kaisa intercellular gap rehta hi nahi hai. करेक्ट करेक्ट, वेरी गुड. अभी जैसे फॉर एग्जांपल ये एक सेल है, ये दूसरा सेल ना, ये तीसरा सेल, लाइक दिस यू कैन सी देयर इज हार्डली एनी गैप बिटवीन द सेल्स. एकदम कॉम्पैक्ट. ओके, बट कंपेयर दिस टू दिस वन. ये सपोज एक सेल बनाया, दूसरा सेल इधर, तीसरा. You can see the intercellular space here. Yes. Okay, so yahan pe meristematic tissue mein they are without any intercellular space, and that's called a compact arrangement. Aisa. Theek hai? That is important. Okay, then they have thin and elastic cell walls. Abhi you have learned the ultrastructure of the cell wall in plants. उसमें मेनली होता है लाइक प्राइमरी सेल वॉल, सेकेंडरी सेल वॉल एंड मिडिल लैमेला, तीन पार्ट होते हैं. ओके, तो सेकेंडरी सेल वॉल इज मेनली फॉर द परमानेंट टिश्यूज. प्राइमरी सेल वॉल तो हर्मिक में रहते हैं जिसमें सेल्यूलोज रहते हैं. बट हियर बिकॉज इट्स अ प्लांट सेल, इट इज हैविंग द सेल वॉल बट इट इज थिन एंड इलास्टिक. दैट मीन्स इट डज नॉट हैव अ वेरी थिक वॉल. वट कैन बी द रीजन फॉर दिस? अगर इसके सेल वॉल्स थिक रह गए तो क्या हो जाएगा? थिक हो
ज्यादा जरूरत भी नहीं है, इसको मेनली फोकस करना है डिवीजन पे। हाँ तो फिर थिन हुआ तो कैसे डिवाइड हो सकते हैं ना इजीली, इजीली तो डिवाइड हो गया। न्यूक्लियस यस न्यूक्लियस बाहर इजीली जाएगा। हाँ, एंड थिक वॉल्स अगर रहेगा तो इट्स लाइक साइटोकाइनेसिस के टाइम पे ज्यादा अननेसेसरी मटेरियल लगेगा। ओके, सो दैट्स व्हाई द सेल वॉल्स रिमेन थिन एंड इलास्टिक। एंड कैसे भी बहुत सारे सेल्स एकदम कम्पैक्टली अरेंज्ड है, तो इट डजंट हैव टू वरी मच अबाउट द प्रोटेक्शन पार्ट ऑल्सो। दैट्स व्हाई द सेल वॉल कैन रिमेन थिन एंड इलास्टिक। ओके, देन सेकेंडरी वॉल मटेरियल, जैसे मैंने बताया प्राइमरी सेल वॉल तो रहेगा ही, बट जो सेकेंडरी वॉल मटेरियल है दैट मे नॉट बी डिपॉजिटेड, बिकॉज वो जरूरत ही नहीं है, वो परमानेंट टिश्यूज के लिए सही है, बस कभी वंस इन अ वाइल उनको डिवीजन करना है। बट फॉर हियर देयर मेन फंक्शन इज वॉट, कि नया सेल्स बन गया तो तुरंत नेक्स्ट डिवीजन में चले जाओ, तो ज्यादा सजने संवरने का जरूरत नहीं है सेकेंडरी वॉल मटेरियल। ओके, सो क्यूटीन लिग्निन वगैरह नॉट रिक्वायर्ड। ठीक है, देन ईच सेल हैज गॉट वन प्रोमिनेंट न्यूक्लियस एंड अ डेंस साइटोप्लाज्म, बिकॉज न्यूक्लियस एकदम प्रोमिनेंट रहेगा डिवीजन में इन्वॉल्व है ना, एंड साइटोप्लाज्म भी डेंस रहेगा बिकॉज डिवीजन करना हो तो मेटाबॉलिज्म शुड बी वहां है, तो हाई मेटाबॉलिज्म की वजह से साइटोप्लाज्म विल ऑल्सो अपियर डेंस। ओके, एंड वैक्यूल्स, वैक्यूल्स का फंक्शन क्या है? प्लांट सेल में वैक्यूल्स का क्या फंक्शन है? प्लांट सेल में वैक्यूल्स छोटा होता है ना। हाँ नहीं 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 प्लांट इफ यू सेल कंपेयर अ में प्रो, बड़ा लाइक प्लांट बड़ा सेल होता को है ना, जो आइडेंटिफाई स्विमिंग किया पूल जाता है जैसा। उसके हाँ बड़े से वैक्यूल से वैक्यूल के वजह कंपेयर से। टू एन हाँ एनिमल सेल, बट यहाँ पे ये प्लांट सेल होते हुए भी वैक्यूल्स हाँ पता पता आर पता आइदर पता एब्सेंट और वेरी स्मॉल। व्हाई? एब्सेंट क्योंकि वैक्यूल्स का फंक्शन क्या है वो बता। वो पानी डाला तो जल्दी ये हो जाता है, मतलब वाटर ज्यादा अपने अंदर रखना, स्टोरेज, वही था ना स्टोरेज। स्टोरेज वैक्यूल्स आर इन्वॉल्व्ड इन स्टोरेज, मेनली वाटर, पिगमेंट्स है ना, मेटाबॉलिक हाँ प्रोडक्ट्स या वेस्ट प्रोडक्ट्स, तो यहाँ पर वो जरूरत है क्या मेरिस्मेटिक टिश्यू में? स्टोरेज नहीं बिकॉज ज्यादा वगैरह का ज्यादा किस्सा ही नहीं है डिफिशिएंट। ना, हाँ राइट? सो दैट्स व्हाई दे आर हाँ आइदर एब्सेंट और इफ दे आर प्रेजेंट दे आर वेरी स्मॉल इन साइज। गॉट इट? दैट इज द रीजन। ठीक है, देन माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर इज मोर एंड द रेट ऑफ रेस्पिरेशन इज वेरी हाई, बिकॉज यहाँ पे इनको सबसे ज्यादा रिक्वायरमेंट इसका है, सेल्स को डिवाइड करना है, एंड यू नो द स्टेजेस ऑफ माइटोसिस एंड ऑल विच यू हैव लर्न्ड, राइट? सो देर इज अ लॉट ऑफ स्टेप्स इन्वॉल्व, देर इज अ लॉट ऑफ प्रोसेस इन्वॉल्व इन दैट, तो उसके लिए रिक्वायरमेंट है गुड अमाउंट ऑफ एटीपी जो मिलेगा रेस्पिरेशन से। सो जब रेस्पिरेशन होगा गुड अमाउंट ऑफ एटीपी मॉलिक्यूल्स विल बी प्रोड्यूस्ड, दैट इज पॉसिबल ओनली व्हेन देयर इज अ सफिशिएंट हाई नंबर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट, देन इट विल हेल्प द सेल्स टू डिवाइड फास्ट। ओके, एंड लास्टली देयर इज वेरी लिटिल रिजर्व फूड मटेरियल। ओके, बिकॉज एज सच जरूरत नहीं है, डिवाइड करते जा रहे तो ज्यादा स्टोर क्यों करना। गॉट इट? तो ये मेरिस्टमैटिक टिश्यूज के कैरेक्टरिस्टिक्स हो। क्लियर ऑल द पॉइंट्स? ठीक है, नाउ मेरिस्टमैटिक और परमानेंट टिश्यूज जो हमने देखा स्टार्टिंग में, मेन डिफरेंसेस क्या है दोनों के बीच में? ओके, जैसे मेरिस्टमैटिक में हमने बोला कंटिन्यूअसली डिवाइडिंग, परमानेंट में दे डू नॉट डिवाइड कंटिन्यूअसली, एंड वी कैनॉट इवन से कि दे डू नॉट डिवाइड एट ऑल, दैट विल डिपेंड फ्रॉम वन सेल टू अनदर, बट एटलीस्ट दे डोंट डिवाइड कंटिन्यूअसली। ओके, सेकेंड इज सेल का शेप हमने देखा स्मॉल एंड आइसोमेट्रिक, हियर दे कैन हैव अ लॉट ऑफ वेरिएशन, दैट डिपेंड्स अपॉन द टाइप, जैसे पैरेन्काइमा को मैं कंपेयर करूंगा जाइलम वेसल से, तो दे आर टोटली डिफरेंट। ओके, तो साइज शेप एंड ऑल विल डिपेंड अपॉन द टाइप ऑफ द टिश्यू, द लोकेशन एंड द प्लांट इन विच इट इज प्रेजेंट। ओके, सेल वॉल यहाँ पे थिन है तो यहाँ थिक है, या न्यूक्लियाई लार्ज है
तो यहाँ पे स्मॉल है बिकॉज यहाँ न्यूक्लियाई क्यों लार्ज रहेगा, दे हैव टू अंडरगो कैरियोकाइनेसिस, तो लार्ज रहेगा तो ऑटोमेटिकली द प्रोफेज स्टेज विल रीच फास्टर एंड स्पिंडल फाइबर्स बनेंगे, डिवीजन हो जाएगा, राइट। वैक्यूल्स हमने देखा दे आर एब्सेंट, दे आर प्रेजेंट, है ना। यूकैरियोटिक प्लांट सेल का जो हमने डिटेल स्ट्रक्चर पढ़ा दैट इज एप्लीकेबल मेनली फॉर परमानेंट टिश्यूज, ओके। इंटरसेलुलर स्पेस इज एब्सेंट ओवर हियर, हियर दे आर प्रेजेंट बट अगेन इट विल डिपेंड अपॉन वन टिश्यू टू अनदर। कुछ टिश्यूज होते हैं परमानेंट में जिसमें इंटरसेलुलर स्पेसेस आर प्रेजेंट बट दे आर वेरी लेस, और कुछ कुछ है जिसमें काफी सारा, ओके। मेटाबॉलिक एक्टिविटीज आर एट अ हायर रेट एंड कंपेयर टू मेरिस्टमैटिक यहाँ पे लो रेट है, ओके। इनऑर्गेनिक इंक्लूजन, सेल इंक्लूजन करके जो बोलते हैं जैसे क्रिस्टल्स, ग्रेफाइट, स्टाइलॉइड्स, ओके, या ड्रूसेस, क्रिस्टल सैंड, सिलिका ग्रेन्स, ये सब जो प्लांट्स के अंदर बहुत मिलते हैं सेल्स के अंदर, वो मेरिस्टमैटिक टिश्यूज में यू वॉन्ट गेट इट बिकॉज वो वेस्ट मैटर का स्टोरेज है या तो कोई सिक्रेटरी मटेरियल, तो यहाँ वो सब जरूरत ही नहीं, दे आर मेनली फाउंड इन परमानेंट टिश्यूज, ओके। हियर द सेल्स आर अनडिफरेंशिएटेड, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ डिफरेंशिएशन, सेल डिफरेंशिएशन मीन्स स्पेशलाइजेशन, ओके। पहले होगा डिविजन फॉलोड बाई डिफरेंसिएशन फॉलोड बाई स्पेशलाइजेशन। इट्स लाइक इमेजिन अप टू 10th स्टैंडर्ड, ओके, यू हैव बीन स्टडिंग ऑल द सब्जेक्ट्स and all your batchmates are studying all the subjects. So wo kya tha? Division. Everybody is equal. After 10th, all of you got separated into different groups. Kisi ne science liya, kisi ne arts liya, commerce liya. So wo kya hua? Differentiation. Okay. Now you have taken up biology. Some other person has also taken up biology. But after 12th, or specification ho gaya. किसी ने बॉटनी लिया, किसी ने जूलॉजी लिया, किसी ने बायोटेक्नोलॉजी लिया, उसको बोलते हैं स्पेशलाइजेशन। नाउ कोरिलेट दिस विद प्लांट सेल्स, कि जब पहले डिवाइड होके जस्ट एक मास ऑफ सेल्स बनता है तो इट इज ओनली डिवीजन, डिफरेंशिएशन का मतलब है उसको उसका फंक्शन अलॉट हो जाता है, कंडक्शन करना है, स्टोरेज करना है, प्रोटेक्शन देना है या व्हाटएवर इट इज। स्पेशलाइजेशन का मतलब है इट बिकम्स मच मोर स्पेसिफिक एंड मॉर्फोलॉजिकली डिफरेंट फ्रॉम दी अदर्स, कि कभी इलॉन्गेटेड हो गया, ओके, कभी एकदम टेपरिंग एंड्स वाले हो गए, कभी सिलिंड्रिकल रह गया, या उसके सेल के ऊपर और कोई डिपोजिशन आ गया, देन इट इज कॉल्ड स्पेशलाइजेशन। तो यहाँ मेरिस्टमैटिक टिश्यू में डिफरेंसिएशन स्पेशलाइजेशन है ही नहीं, बिकॉज दे जस्ट हैव टू कीप डिवाइडिंग। Permanent tissue मतलब there is differentiation and all meristematic tissues are simple tissue. Permanent में it is simple या complex both the times. You have seen in the flowchart. तो ये differences समझा meristematic and permanent tissue का? Okay, exam में आएगा तो you can easily write. Okay, just make sure कि पूरा पूरा sentences लिखा है. That is important. ठीक है? Okay. So now coming to the classification of meristematic tissue. Now, when you talk about the meristematic tissue, now that you have understood what is meristematic tissue, so uska classification char different criteria se kar sakte hain. Okay, so ye first criteria hai based on their development or the origin. Ki kaun sa part ya kaun sa region ya kaun sa cell hai jisse meristematic tissue ka originate hua. Based on that, there are three types. First one is called pro-meristem, also called primordial meristem or embryonic meristem. Okay, pro-meristem का मतलब है सबसे पहला meristem, एकदम ही जो नया part बनता, उसको pro-meristem बोलते। Okay, primary meristem is originated from the pro-meristem.
एंड थर्ड वन है सेकेंडरी मेरिस्टम विच ओरिजिनेट्स फ्रॉम द प्राइमरी मेरिस्टम. तो बेस्ड ऑन द डेवलपमेंट या ओरिजिन वी हैव थ्री टाइप्स ऑफ मेरिस्टम हियर, प्रो मेरिस्टम, प्राइमरी एंड सेकेंडरी मेरिस्टम. देख लेते थोड़ा उसके बारे में. प्रो मेरिस्टम का मतलब है एकदम प्राइमरी स्टेज. ओके, तो इट इज रिप्रेजेंटेड बाय द प्लांट एम्ब्रियोनिक एक्सिस. कि इमेजिन एक सीड के अंदर, ओके, देयर इज एन एम्ब्रियो एंड एम्ब्रियो के दो पार्ट है, प्लूम्यूल एंड रेडिकल. तो जब वो सीड जर्मिनेट होगा, प्लूम्यूल विल कम आउट टू फॉर्म द शूट, रेडिकल विल कम आउट टू फॉर्म द रूट. तो इन द सीड देयर विल बी सम प्लेन और एक्सिस फॉर्म्ड कि दिस इज गोइंग टू बी द शूट पोर्शन, दिस इज गोइंग टू बी द रूट पोर्शन. तो वहां के सेल्स उसी हिसाब से डिवाइड होंगे जो एम्ब्रियोनल स्टेज में ही तैयार किया हुआ है. दैट इज द प्रोमेरिस्टम. ओके, कि एक नया शूट बनना स्टार्ट होगा, नया रूट बनने को स्टार्ट होगा. तो जब वो स्टार्ट करेगा और सेल्स एड हो जाएंगे, दे विल बिकम द प्राइमरी मेरिस्टम. तो प्राइमरी मेरिस्टम क्या हुआ? इट ओरिजिनेट्स फ्रॉम द प्रोमेरिस्टम. इसका डिवीजन सारे प्लेन्स में होता है. सो दैट फ्रॉम वन सेल देयर इज अ मास ऑफ सेल्स. ओके, एंड दिस वन गिव्स राइज टू प्राइमरी परमानेंट टिश्यू. जैसे रूट, शूट, लीफ एपेक्स, ये सब जो बनेगा ये प्राइमरी मेरिस्टम के वजह से. ओके, एंड इसका और अगर फर्दर डिवीजन होता है तो यू आर गेटिंग सेकेंडरी मेरिस्टम. नाउ इन द प्लांट्स देयर आर टू टाइप्स ऑफ ग्रोथ. एक होता है प्राइमरी ग्रोथ, एक होता है सेकेंडरी ग्रोथ. लाइक इमेजिन अ मैंगो प्लांट. जब सीड में से जर्मिनेट होके प्लांट आ रहे हैं, सो इनिशियली द प्लांट विच इज कमिंग अप एज अ स्मॉल शूट एंड गेटिंग स्मॉल लीव्स एंड ऑल. ओके, द स्टेम इज ग्रीन इन कलर, वो प्राइमरी ग्रोथ. बट जैसे जैसे प्लांट का साइज और हाइट बढ़ेगा, दैट सेम थिन स्टेम कैनॉट सपोर्ट द होल प्लांट. इमेजिन अ फुल्ली ग्रोन मैंगो ट्री, उसमें अगर एक पतला सा ग्रीन स्टेम होगा तो कैन इट सपोर्ट द एंटायर ट्री? तो इट विल रिक्वायर वॉट? मोर गर्थ, कि लंबाई के साथ साथ चौड़ाई भी. तो एक्टिव वो जो ग्रोथ है वेयर द सर्कमफेरेंस इज इंक्रीजिंग, दैट इज कॉल्ड सेकेंडरी ग्रोथ. गॉट इट? तो सेकेंडरी ग्रोथ जो होता है वो कैम्बियम टिश्यू की वजह से होता है. तो प्राइमरी ग्रोथ पहले होने के बाद ही सेकेंडरी ग्रोथ होगा. And secondary growth is because of the secondary meristem, which originates from the primary meristem. Samjha? Okay, at your level, just understand this much. We'll come back to all this once again. Aayega, cambium, anatomy, sab aayega. Abhi ke liye bas itna samajh ja, meristem ke hisab se, ki how primary meristem gives rise to secondary meristem, leading to the secondary growth. Because along with the length, the breadth also must increase. ठीक है, जैसे इंसानों में भी होता है ना कि पहले मैं बहुत पतला था, प्राइमरी ग्रोथ. बाद में क्या हो गया? लॉकडाउन हो गया, बस खाते बैठे. तो क्या हुआ? सेकेंडरी ग्रोथ. गेटिंग इट? ओके, ऐसे टेक्निकली नहीं है बट टू अंडरस्टैंड. तो दैट वॉज द फर्स्ट क्राइटेरिया बेस्ड ऑन द ओरिजिन. सेकेंड क्राइटेरिया इज बेस्ड ऑन द पोजिशन, कि मेरिस्टमैटिक टिश्यू प्लांट में कहाँ लोकेटेड है. तो बेस्ड ऑन दैट देर आर थ्री टाइप्स. फर्स्ट वन इज एपाइकल. द वर्ड एपाइकल हैज कम फ्रॉम द वर्ड एपेक्स. एपेक्स का मीनिंग क्या है? टिप्स. सेकेंड टाइप इज इंटरकैलरी. इंटरकैलरी का मतलब अभी सपोज This is the stem of a plant. Okay, तो ये प्लांट ऐसे बढ़ रहे, ग्रो हो रहे. तो ऊपर वाले पोर्शन में अगर मेरिस्टमैटिक टिश्यू प्रेजेंट है जिससे एड होकर नया नया ऊपर का पोर्शन बन रहा है, तो वह एपाइकल. अगर बीच वाले पोर्शन में किधर मेरिस्टमैटिक रीजन है जिससे यहां से लंबाई बढ़ रहे, देन इट इज इंटरकैलरी.
एंड थर्ड वन लैटरल, लैटरल मतलब साइड्स, कि जिसे चौड़ाई बोल रहे हैं. अंडरस्टैंडिंग दिस? ओके, तो एपिकल किधर आ, रूट और द शूट एपेक्स, कि जिसे रूट का लेंथ बढ़ रहा है जमीन के अंदर, शूट का लेंथ बढ़ रहा है ऊपर. सेल डिवीजन इन डिफरेंट प्लेन्स, तो इसका फंक्शन क्या है? दिस इज एबल टू इंक्रीज द लेंथ ऑफ द प्लांट और द प्लांट पार्ट. कि पहले प्लांट में इमेजिन करियो, मस्ट हैव नोटिस कि किसी पॉइंट पे अगर नया लीफ आते, तो इट्स अ वेरी टाइनी लीफ इन द बिगिनिंग, बट देन यू सी हाउ इट इंक्रीजेस इन साइज. तो इंक्रीज इन द साइज किस वजह से हो रहा है? दैट इज बिकॉज ऑफ एपिकल मेरिस्टेम. Understood this? Okay. Then, intercalary is what? In between. Inter मतलब in between. Calary मतलब stem. तो यहाँ पे देखें. Intercalary meristem. Okay. Now you have studied about morphology. So you know something called node and internode. Stem में. ये जो points है बीच-बीच में, उसको बोलते हैं nodes. एंड दो नोड्स के बीच में जो रीजन है वी कॉल इट इंटरनोड. तो नोडल रीजन में कुछ ऐसे मेरिस्टमैटिक टिश्यू होंगे जिसके वजह से यू कैन सी द डायरेक्शन ऑफ ग्रोथ बट फ्रॉम द सेंटर. तो ये भी प्लांट बॉडी के पार्ट का इलोंगेशन करने में मदद करते हैं, बट नॉट फ्रॉम द टिप्स, फ्रॉम द नोड्स. दैट इज इंटरकैलरी मेरिस्टम. थर्ड वन जैसे मैंने बताया lateral meristem, okay, from the sides. It brings about increase in the thickness or the girth. So cambium tissue mein jo hota hai, that is lateral meristem. So you can see over here, ye ekdam young shoot tip hai. So yahan par growth itna hi hai bas. Okay, but ye beech mein green line jo dikh raha hai na, that is the cambium tissue. तो कैम्बियम क्या कर रहे हैं? अंदर की तरफ भी सेल्स डाल रहे हैं, बाहर की तरफ भी सेल्स डाल रहे हैं, दोनों में इंक्रीज कर रहे हैं. तो यू कैन सी व्हाट इज हैपनिंग हियर एंड नीचे, यू कैन सी द थिकनेस इज इंक्रीजिंग. ठीक है, समझा? बेस्ड ऑन द लोकेशन. थर्ड टाइप इज बेस्ड ऑन द प्लेन ऑफ डिवीजन, कि सेल्स, मेरिस्टमैटिक सेल्स कॉन्स्टेंटली डिवाइड करते रहते हैं. सो कौन से प्लेन में डिवाइड करते हैं? बेस्ड ऑन दैट देयर आर अगेन थ्री टाइप्स. फर्स्ट वन मास मेरिस्टम, ओके, वी विल सी देम वन बाय वन. सेकंड वन रिब या फाइल मेरिस्टम, एंड अ थर्ड वन प्लेट मेरिस्टम. ओके, मास मेरिस्टम का मतलब क्या है? कि the cells will divide in every plane. Okay, I'll show you this way. Plane of division का मतलब क्या है ना, कि जैसे ये एक cell है suppose, तो ये ऐसा भी divide करेगा, और ऐसा भी divide करेगा. So it is happening in all the planes. कभी ऐसा भी डिवाइड कर लेते हैं. तो plane of division can vary. सारे planes में डिवाइड करके एक सेल का पूरा मास बन जाए, then it is called mass meristem. ये मिलता है endosperm में. You remember endosperm? Example बताओ endosperm का. एंडोस्पर्म मतलब वो सीड्स के अंदर जो रहते हैं वो ना. व्हाई इट इज प्रोड्यूस्ड? इट्स अ पार्ट ऑफ द सीड, करेक्ट, बट व्हाई इज द एंडोस्पर्म प्रोड्यूस्ड? बिकॉज़ वो सीड जब उसको न्यूट्री क्या ये चाहिए रहेगा, जब किसको चाहिए रहेगा, क्या चाहिए रहेगा सीड को ग्रोथ होने के लिए जो न्यूट्रिएंट्स चाहिए रहेंगे उसमें उसमें सीड को ग्रो होने के लिए. सीड में ही तो है ना प्लांट को. हाँ, प्लांट को ग्रो होने के प्लांट को. नहीं, सॉरी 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 सॉरी, मतलब सीड
अच्छा रहे और जब तक वो प्लांट नहीं बनता तब आई तक वॉन्ट दैट वर्ड. सीड के अंदर जो प्लांट है उसको क्या बोलते हैं? ये क्या लिखा है? एम्ब्रियो. ओके, तो दैट न्यूट्रिशन विच यू आर टेलिंग इज नॉट फॉर द सीड, इट इज फॉर द एम्ब्रियो. एम्ब्रियो तो एंडोस्पर्म इज दैट न्यूट्रिटिव टिश्यू प्रेजेंट इन साइड द सीड फॉर द नरिशमेंट ऑफ द एम्ब्रियो, सो दैट वेन इट जर्मिनेट्स इट इज डिपेंडिंग अपॉन दिस न्यूट्रिशन टिल द टाइम इट इज केपेबल ऑफ डूइंग इट्स ओन फोटोसिंथेसिस. जैसे बेस्ट एग्जाम्पल एंडोस्पर्म का अपना नारियल पानी है ना, कि द कोकोनट दैट दैट पर्सन विल ब्रेक ऑफ दैट कोकोनट एंड गिव यू दैट नारियल पानी टू ड्रिंक. तो इतना पूरा भरा हुआ रहता पानी से. वो क्या है, प्लांट ने कैसे बनाया? वो कोई पाइपलाइन नहीं है ना जहाँ से जमीन में से निकाल के वहां भर के रखा है. इट इज अ टिश्यू मेड अप ऑफ सेल्स, तो वो हर प्लेन में डिवाइड हुआ है, दैट्स व्हाट इज फिल्ड. जो दूसरा पूरा मैच्योर राइप नारियल जो ब्राउन वाला हम लोग घर पे कभी लाते हैं यूज करते हैं, उसके अंदर का मलाई देखना कितना मोटा होता है, पानी कम रहता. तो बिकॉज द सेल्स हैव डिवाइड एंड डिपॉजिटेड, दैट इज मास मेरिस्टेम. ओके, नारियल पानी वाले के पास जाओ तो कभी कभी जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि सिर्फ पानी वाला चाहिए या मलाई वाला चाहिए, तो इफ यू आस्क फॉर द ओनली पानी वाला उसमें मलाई रहता ही नहीं, इट इज ओनली वॉटर. बिकॉज वो इनिशियल स्टेजेस में, इट इज अ यंग वन, एंड जैसे जैसे मैच्योर होता जाएगा वो मलाई डिपॉजिट होता जाएगा. तो दैट इज बिकॉज ऑफ द मास मेरिस्टेम. ठीक है, सेकेंड टाइप रिब या फाइल मेरिस्टेम. इसका डिवीजन एक ही प्लेन में होता है. ओके, पहला वाला कैसा था मास मेरिस्टेम? डिवीजन इन ऑल द प्लेन्स. ओके, रिब या फाइल मेरिस्टेम डिवीजन ओनली इन अ सिंगल प्लेन. तो उसके वजह से क्या होता है, देर इज ओनली वन रो ऑफ सेल्स विच आर फॉर्म, एक के बाद एक रो बनते हैं. अभी शो यू दिस वे कि सपोज लाइक ये एक सेल्स का लेयर है. ओके, लाइक दिस. तो इसका डिवीजन इस प्लेन में हुआ लाइक दिस. जस्ट वन प्लेन. तो ऐसे डिवाइड होने की वजह से नाउ दिस इज वन लेयर, दिस इज अनदर लेयर, एक एक रो बन गया, देन इट इज कॉल्ड रिब या फाइल मेरिस्टेम. तो कॉर्टेक्स और पिथ जो होता है प्लांट्स में, दैट इज फॉर्म्ड बिकॉज ऑफ रिब या फाइल मेरिस्टेम. व्हेन वी विल लर्न अबाउट द एनाटॉमी दिस वर्ड्स विल कम अगेन, कॉर्टेक्स पिथ एंड ऑल. तो तभी हम लोग उसका डिटेल देखेंगे. ओके, देन नेक्स्ट इज प्लेट मेरिस्टेम. इसमें क्या है, द सेल्स डिवाइड इन टू प्लेन्स. फर्स्ट वन डिवीजन इन ऑल द प्लेन्स, सेकेंड वन डिवीजन इन अ सिंगल प्लेन, थर्ड वन प्लेट मेरिस्टेम डिवीजन इन टू प्लेन्स. ओके, तो टू प्लेन्स में डिवीजन होने के वजह से यू आर गेटिंग अ कवरिंग टिश्यू. जैसे एपिडर्मिस, एक रो ऑफ सेल्स बनेगा ना. ओके, एंड एपिब्लेमा इज नथिंग बट द एपिडर्मिस ऑफ द रूट. स्टेम, लीफ में, शूट पोर्शन में कहीं भी एपिडर्मिस होगा तो एपिडर्मिस बोलते हैं. रूट्स के एपिडर्मिस को एपिब्लेमा को. ओके, दैट इज अराइजन बिकॉज ऑफ द प्लेट मेरिस्टेम. समझा ये तीनों टाइप. एंड देन द लास्ट क्राइटेरिया इज मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज बेस्ड ऑन देयर फंक्शन, दैट इज हेबरलैंड. हेबरलैंड नाम का एक साइंटिस्ट था जिसने ये क्राइटेरिया भी पुट फॉरवर्ड किया. ठीक है, सो फर्स्ट टाइप अंडर दिस इज प्रोटोडर्म, सेकेंड टाइप इज ग्राउंड मेरिस्टेम, एंड द थर्ड वन प्रोकैम्बियम. फंक्शन का मतलब है कि लाइक व्हेन दीज मेरिस्टेमेटिक सेल्स विल डिवाइड व्हिच पार्ट ऑफ द प्लांट विल बी प्रोड्यूस्ड. ये उसका फंक्शन है. अकॉर्डिंग टू दैट दीज आर द थ्री टाइप्स. तो जो प्रोटोडर्म है
नाम से ही पता चल रहा है, व्हेन यू से डर्म, डर्मा मतलब स्किन कवरिंग, सो दैट विल गिव राइज टू द एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम. एपिडर्मिस, उसके ऊपर का क्यूटिकल, एपिडर्मिस में से आने वाले हेयर, स्टोमेटा, ये सब चीजें प्रोटोडर्म तैयार करेगा. ग्राउंड मेरिस्टेम का मतलब है द मिडिल पोर्शन ऑफ द स्टेम एंड द रूट, कॉर्टेक्स पित वाला जो भरा हुआ पोर्शन है. एंड प्रोकैम्बियम, नाम से पता चल रहा है, दे जस्ट गिव राइज टू द वैस्कुलर बंडल्स. सो अकॉर्डिंग टू व्हाट दे आर फॉर्मिंग यू आर हैविंग दीज थ्री टाइप्स. इजी है, ठीक है. ऑल द टाइप्स ऑफ मेरिस्टेमेटिक टिश्यू आर क्लियर प्रॉपरली. Okay, so now overall, what are the functions of the meristematic tissues? Okay, we have seen the characteristics, we have seen their classification. Abhi functions. So, pehla function hai ki meristematic tissues ke hi wajah se they are giving rise to different growth in the plants. Plants ka jo growth ho raha hai, that is possible only because of meristematic tissue. And it is because of the meristematic tissue that you get new leaves, new branches, new flowers on the plant. कि कभी कोई flowering plant होगा घर पे जिसमें सिर्फ पत्ते आए हैं, but अचानक से one fine day you get up in the morning and you notice कि एक point से छोटा सा flower bud निकल के आया, so you feel happy कि नया फूल आ गया करके, but thanks to what? Meristematic tissue, right? सपोज कभी कभी ऐसा होता है कि जो प्लांट है अपना वो एकदम सूख गया, पत्ते वत्ते सब सूख गए एकदम किसी रीजन से, बट सडनली यू फाइंड पानी वानी सब बराबर से दे रहे हैं, यू फाइंड दैट देयर इज अ न्यू लीफ कमिंग अप एट अ नोड, तो यू फील गुड कि मेरा प्लांट जिंदा है. ओके, तो अगेन थैंक्स टू मेरिस्टमैटिक टिश्यू. एंड जैसे जैसे प्लांट बढ़ेगा, एंड स्पेशली द इंटरकैलरी मेरिस्टम, it is because of this that the internodes and the petioles will elongate, increase in the length. Okay, and sometimes regeneration becomes necessary. Jaise you can imagine trampling. Trampling ka matlab kya hai? Like during that competition we, yeah, अलग हो जाता है. अपने पैर के नीचे कुचल गए ना प्लांट्स बहुत सारे, बट वो पूरी तरह मर नहीं जाते, वो टूट फूट जाते हैं, बट देन दे रिपेयर देमसेल्व्स, दैट इज रीजनरेशन, उसको ट्रैम्पलिंग बोलते. And animals, when they go for grazing, grass वगैरह उखाड़ के खाते हैं. So some many a times these meristematic tissues are capable of regenerating and the plants grow well. Okay, because of the cambium tissue and its meristematic activity, you get new vascular tissues. कि जैसे जैसे plant का girth बढ़ता जाएगा, एकदम अंदर अंदर के जो vascular tissues है वो काम नहीं करेंगे. Vascular tissues only on the peripheral part will be functioning. ओके, अंदर वाले एकदम क्लॉग हो जाएंगे, ठीक है. सेकेंडरी ग्रोथ इज पॉसिबल, तो थिकनेस या गर्थ बढ़ेगा प्लांट्स का. लाइक इन द केस ऑफ जिम्नोस्पर्म्स, इफ यू रिमेम्बर टेक्सस बकाटा करके एक प्लांट दिखाया था मैंने, एकदम चौड़ा 125 फीट, इमेजिन कितना सेकेंडरी ग्रोथ हुआ रहेगा उसमें, है ना. एंड देयर इज समथिंग कॉल्ड एज कॉर्क कैम्बियम. जो वैस्कुलर कैम्बियम है ये जाइलम फ्लोएम डेवलप करेगा, एंड जो कॉर्क कैम्बियम है ये कवरिंग लेयर में और थिकनेस बढ़ाएगा. कि इमेजिन अ बैनियन ट्री, उसका अगर स्टेम या तो ट्रंक है उसके पोर्शन को अगर मैं एकदम कट करके निकालता हूं तो एकदम मोटा चमड़ा रहता है उसका, दैट इज बिकॉज ऑफ द कॉर्क कैम्बियम. तो स्टेम्स एंड रूट्स के ऊपर एक प्रोटेक्टिव कवरिंग बनाएगा. सो लाइक दैट मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज इन प्लांट्स दे हैव अ लॉट ऑफ फंक्शन, ग्रोथ, repairing, elongation, producing new parts, right? ये सब possible है meristematic tissue की वजह से. तो understood everything about meristematic tissue properly? अच्छी तरह से? Okay? Fine. So, meristematic tissue is done. We are back to that same flow chart.
इतना ही था मेरे स्टोमेटिक टिश्यू, कम लगा? नहीं नहीं ठीक है. ओके ठीक है, तो अभी मेरिस्टमैटिक हो चुका है, तो वी हैव टू गो टुवर्ड्स परमानेंट टिश्यू. ओके, सो व्हाट वी विल डू फॉर नाउ, वी विल डू ओनली सिंपल परमानेंट टिश्यू, ये कंप्लीट हो जाएगा. कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू वी कैन डू नेक्स्ट टाइम, या पूरा एक साथ नेक्स्ट टाइम करना है, इफ यू से सो. आप बोलो, व्हिचएवर वे, डजंट मैटर, आप डिसाइड करो. So what we will do is कि permanent tissues, okay, simple and permanent both, because the types are many and all the terms are related, so it will be easy to understand if you do at a stretch together. So permanent tissues हम एक साथ पूरा करते हैं. Meristematic tissue समझा अच्छी तरह से? Okay, so we are finished with the first part of plant tissues. Second, we can complete tomorrow in the next session. And anatomy means you have to remember all these terms so that you understand the anatomy part better. Anatomy में क्या आएगा ना कि like dicot and monocot, दोनों के root, stem और leaf, तीनों का sections अगर मैं देखता हूँ तो what do you notice inside? How are those tissues arranged? That is the anatomy part. Okay, so that may take one or two sessions. तो अपना ये topic पूरा हो जाएगा. ठीक है? How is the topic? Nice. Interesting, है ना? And ये समझना जरूरी है because this is very important. Right?